नमस्कार दोस्तों, वीनू किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी रेसिपी यानी बाजरे की राबड़ी। ये बहुत ही हेल्दी होती है। बाजरे में भरपूर मात्रा में फाइबर व आयरन पाया जाता है, तो ये बहुत हेल्दी रहता है। मोटा अनाज हमारे शरीर के लिए अच्छा रहता है, तो सर्दियों में ये ज़रूर खाना चाहिए हमें। तो आज हम बनाएंगे इसकी राबड़ी। राबड़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और बहुत ही आसान तरीके से हम ये बनाएंगे और 5 ही मिनट में बन के तैयार हो जाती है। 5-10 मिनट में, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इस राबड़ी में। और जब भी घर में हमारे किसी की तबीयत खराब हो, खांसी जुकाम हो, सर्दी हो, बुखार हो, उसमें भी ये राबड़ी बहुत ही अच्छी लगती है। ऐसे तो खाना खाने का मन नहीं करता, कोई भी तबीयत खराब होती है तो हमारा खाना खाने का बिल्कुल भी मन नहीं करता, लेकिन ये राबड़ी हम बना के पीते हैं या बना के पिलाते हैं तो अच्छी लगती है, स्वादिष्ट लगती है। मैं तो भाई यही पिलाती हूँ जब भी हमारे घर में किसी की तबीयत खराब हो, और बहुत ही चाव से वो पी लेते हैं। दूसरे दिन भी बोलते हैं कि वो राबड़ी हमें बना दो और कुछ नहीं खाना। तो चलिए दोस्तों, ये राबड़ी बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो राबड़ी बनाने के लिए मैंने बाजरे का आटा लिया है थोड़ा सा, यानी आधी कटोरी से भी कम है, और नमक और दही। ज़्यादा इंग्रेडिएंट की ज़रूरत नहीं है इसमें, और बहुत ही स्वाद बनती है, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। आधे भगोनी मैंने दही लिया है, आप चाहो तो डायरेक्ट छाछ भी ले सकते हो। अब इसमें हम पानी डालेंगे और इसकी छाछ बना लेंगे। घर में रही तो सबके होती है, कोई भी तो उससे बना लेंगे, चाहो तो मिक्सी में भी बना सकते हो। तो इस तरह से हम इसको अच्छी तरह फेंट लेंगे। अब या तो हम उसी भगोनी में ये बाजरे का आटा डाल के उसी में मिक्स कर लेंगे, और अगर आप दूसरे बर्तन में बनाना चाहो तो ये आटा उसमें डाल लेंगे। मैं दूसरे बर्तन में बना रही हूँ, कढ़ाई ले लो चाहे भगोनी ले लो, और इसमें थोड़ी सी छाछ डालेंगे ताकि गुठलियाँ नहीं हो और आटा जल्दी सी मिक्स हो जाए। और आटा हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा ही आटा डालेंगे, क्योंकि राबड़ी गाढ़ी अच्छी नहीं लगती है, पतली राबड़ी बहुत ही अच्छी लगती है। और जुकाम में, जैसे गले में दर्द हो, तो उसमें बहुत ही रिलीफ मिलता है, बहुत आराम आता है गरम गरम हम राबड़ी पीते हैं तो। और 2-3 दिन तक अगर लगातार पी लें तो जुकाम भी ठीक हो जाती है। तो इस तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अच्छी तरह मिक्स हो गया। अब इसमें ये सारा डाल लेंगे, हम छाछ डाल लेंगे ये सारी, और अब इसको गैस पे चढ़ा के हम पकाएंगे। अच्छे से इसको मिक्स कर दिया है मैंने। अब ये मैंने गैस पे चढ़ा ली है कढ़ाई और गैस ऑन कर दिया। अब इसको हिलाते हुए हम पकाएंगे, और आपको लगे कि भाई थोड़ी सी गाढ़ी है, राबड़ी गाढ़ी लग रही है, और पकने के बाद भी थोड़ी ऐसे लगे तो थोड़ा सा पानी और ऐड कर लेंगे इसमें हम। और नमक अभी ऐड नहीं करेंगे, नमक ऐड करने से फट जाती है। वैसे तो लगातार हिलाते रहते हैं तो नहीं फटती, लेकिन नहीं हिलाते हैं तो फट भी सकती है, तो हम नमक बाद में ऐड करेंगे। इसको पकाएंगे, इसमें उबाल आने देंगे अच्छे से। ये देखिए 10 मिनट हो गए हैं राबड़ी को पकाते हुए, और अच्छा बॉईल आ गया है इसमें। और ऐसे बॉईल आने के बाद भी इसको 2-4 मिनट और पकाएंगे हम। अच्छी पकाएंगे तो ज़्यादा टेस्टी लगती है ये। और ये देखो राबड़ी बन के तैयार है, और बहुत ही स्वादिष्ट बनी है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। बस अब इसमें नमक डाल देंगे हम। तो इसमें स्वाद के अनुसार हम नमक डाल देंगे, टेस्ट के अनुसार। तो मैं यहाँ 1-1.5 चम्मच डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हो। तो इस तरह से हम नमक डालेंगे और इसको 2-3 मिनट के लिए और पका लेंगे। वैसे तो ये पक के तैयार हो गई, लेकिन अच्छे से पकाएंगे तो ज़्यादा अच्छी लगती है, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है ये राबड़ी। ये देखिए फ्रेंड्स, नमक डालने के बाद 4-5 मिनट मैंने इसको कम आंच पे पका लिया है, और एकदम पक के तैयार है। राबड़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनी है, और ये जुकाम, खांसी, बुखार सब में बहुत ही हेल्दी ड्रिंक है। हमारे जुकाम लगती है तो हम सोचते हैं गरम गरम चाय पी लें, कॉफ़ी पी लें, लेकिन वो हमारे सेहत के लिए अच्छी नहीं होती। लेकिन ये हेल्दी भी है और रिलीफ भी मिलता है इससे। बहुत ही अच्छी ड्रिंक है, सर्दियों में बना के स्पेशल पी जाती है ये। तो दोस्तों एक बार ज़रूर ट्राई करना है इसको। अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।